दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा दिनों तक खाँसी आ रही है और आप परेशान हैं खाँस-खाँस के, बहुत सारी दवाइयाँ आप खा चुके हैं, कई डॉक्टरों को आपने विज़िट कर चुके हैं और आराम नहीं मिल रहा है, तो आज ये जो नुस्ख़ा मैं बताने जा रहा हूँ, इसको आप आज़माइए। मात्र कुछ ही दिन के अंदर आपको बहुत ही बेहतरीन फ़ायदे नज़र आने वाले। तो नुस्ख़ा कौन-सा है? आप अदरक ले लो, उसे कूट लो, छोटा-सा लो, 1 ग्राम, 2 ग्राम अदरक ले लो, उसे कूट लो और 1 चम्मच शहद लो, उसके अंदर थोड़ी-सी 1 चुटकी हल्दी डाल दो और इसे पेस्ट बना के आप इसको जो है चबा लो। आप देखोगे, अगर सुबह शाम ये करते हो, उसके बाद 1 गिलास गर्म पानी पी लो। कुछ ही दिन के अंदर आपको बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट आने वाले हैं और आपकी खाँसी जो है बिल्कुल रफू-चक्कर हो जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करो, अपने फैमिली फ्रेंड्स तक वीडियो को शेयर करो। क्या पता कौन है जो इस दुनिया में खाँस रहा हो और आपका खाँस हो।